तो हेलो गाइस, आज देख सकते हैं दो चीज़ें हमारे पास। ये बफर है और ये आफ्टर है। ये प्लास्टिक होता है, सबसे बड़ा रीज़न टूटता है, हमारा भी टूट गया। और दूसरी चीज़ प्रोफाइल कटिंग करते हैं तो होती नहीं है, क्योंकि ये 45 डिग्रीज में नहीं जाता, तो इसलिए ये फेंक दो। अब आगे नया वाला, इसमें सबसे अच्छी चीज़ मेटल है, टूटेगा नहीं। और 45 डिग्रीज में जाएगा। ये रहा, पूरी प्रोफाइल कटिंग होगी प्रॉपर। और मैं लगा के दिखाता हूँ। लगाने के लिए भी कोई ज़्यादा बड़ा वो नहीं है। एक बार एडजस्टिंग करके क्लिप पे पूरा एक बार दबा दो। इसमें क्या होता था, दोनों घुमाने पड़ते थे, इसमें एक से दबाने से। ये लग चुका है पूरा। ऊपर करने के लिए इससे घुमा सकते हैं, और प्रोफाइल के लिए और हमें हो सकता है कि कलम भी मिलानी होती है, कहेंगे तो ये कलम भी मिलाएगा। इसमें पीवीसी पैन हम लोग होते हैं ना, उसकी कलम भी कटेगी, बिल्कुल सॉफ्ट एकदम बढ़िया। और सबसे अच्छी चीज़ की मेटल है, टूटेगा नहीं, गिर भी जाएगा तब भी। थोड़ा वेट में है और अच्छा है। और अगर आपको ये लेना है ना, तो कमेंट में लिखें शॉप, मैं लिंक बायो में दूंगा आपको, डायरेक्ट आए और शॉप से लें। और काफ़ी अच्छी चीज़ है, इससे बेटर है कीमत में। और इसका एक नया वर्जन हो रहा है जिसमें पूरा हैंडल वाला आता है, उसकी मैं वीडियो बनाऊँगा, दिखाऊँगा आपको। तो बाकी लेना है, कमेंट करके बताएं कि ये बेटर है या ये बेटर है।